हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपनी हर संडे के दिन जो हम वेट टॉक सीरीज प्रसारित करते हैं। इस वेट टॉक सीरीज के 8वें भाग के अंदर जो भी हमारी वेट टॉक सीरीज होती है उसके अंदर हम बहुत ही अच्छी से अच्छी जो रोगों के बारे में बताते हैं। कई लोगों के कमेंट्स ऐसे होते हैं जो बहुत ही ज़रूरी होते हैं लेने, और उनके बारे में बताना भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि एक ही रोग के बारे में कई ऐसे कमेंट्स आते हैं, इसलिए उनका सभी का जवाब एक साथ मिल जाता है जो हमारी ये वेट टॉक सीरीज़ होती है इसके अंदर, और ये बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल होती है। इसलिए आप जो मेरी वेट टॉक सीरीज़ होती है उसको पूरा देखें, बीच में स्किप करके ना देखें। आपका एक भी क्वेश्चन आपके लिए थोड़ा अच्छा ही फायदा देगा, ऐसा नहीं कि थोड़ा नुकसान होगा, इसमें आपको फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। इसलिए आप मेरी वेट टॉक सीरीज़ पूरी देखें। और यदि आप मेरे जो यूट्यूब पर जो नए जुड़े हैं वो जाके सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि उन्हें भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर उन्हें मिलती रहे। तो अब ज़्यादा समय न गवाते हुए हम क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है नथुलाल शर्मा का। ये कहते हैं कि डिवर्मिंग में सर मेरी गाय 8 मंथ की प्रेग्नेंट है, उसको कौन सी टेबलेट दूं? देखो भाई, डिवर्मिंग के अंदर आप कौन सी टेबलेट दें? 8 महीने की प्रेग्नेंट है तो आप जिसमें फेनबिंडाजोल, आयुर्मेक्टिन साल्ट आते हैं, जैसे मेनकाइंड की है, जैसे फेंडिकाइंड आती है, इसी प्रकार जो टेबलेट आती हैं इसके अंदर फेनबिंडाजोल प्लस आयुर्मेक्टिन वाली साल्ट वाली आप अपने पशु को दे सकते हैं। आयुर्मेक्टिन वाली साल्ट दे सकते हैं, जैसे ये हाईटेक है विरबे कंपनी की, ये भी आप अपने पशु को दे सकते हैं। और लिक्विड आता है नेलजान, वो भी आप अपने पशु को दे सकते हैं। या जो साल्ट आते हैं एल्बिंडाजोल या लिवामाइसोल, ऑक्सीक्लोजानाजोल, जो कई प्रकार के साल्ट आते हैं वो आप अपने पशु को दे सकते हैं प्रेग्नेंट पशु के अंदर। और एक वीडियो भी बनाया हुआ है मेरा, डिवर्मिंग कैसे करें, आप उसको जाके मेरे चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। अब अल्ताफ से कहते हैं सर हमारी भेड़ बहुत कमज़ोर है, उसके लिए कौन सा लीवर टोन दें? देखो भाई अल्ताफ से, आपकी भेड़ बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। यदि आप भेड़ का वेट बढ़ाना चाहते हैं तो आप अपनी जो भेड़ हो या बकरी हो या इनमें कोई सा भी एनिमल्स हो, उनके लिए सबसे पहले आप अपने पशु की डिवर्मिंग कराएं, यानी खाली पेट के कीड़े की दवा दें। इसलिए यदि आप अपने पहले तो इसकी डिवर्मिंग करवाएं, जैसे पेनाक्यूर आता है, छोटी टेबलेट आती है जो 500 mg है, वो आप अपनी भेड़ को दे सकते हैं। उसके बाद में आप लिवरटोन दे सकते हैं। लिवरटोन के अंदर जैसे वेट केयर का आता है लिवोफिरोल, वो भी आप अपने भेड़ को दे सकते हैं 20 ml पर डे के हिसाब से, 20 ml पर डे के हिसाब से देना है। इसी प्रकार जो मेनकाइंड का आता है विटाकाइंड लीव, वो भी आप अपने पशु को दे सकते हैं। और इसी प्रकार जो विरबे कंपनी का ब्रोटोन आता है वो आप अपने भेड़ को 10 ml सुबह और 10 ml शाम को लगातार आप अपनी भेड़ को 1 महीना दें, आपकी भेड़ का वेट भी साथ में बढ़ जाएगा। ये सबसे अच्छा लिवरटोन है। और लिवरटोन के बारे में एक वीडियो बनाया हुआ है, वो जाकर के आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं कि कौन सा हम लिवरटोन दें ताकि सबसे ज़्यादा फायदा होगा। आप शोएब मंसूरी कहते हैं भाई कोई सा भी इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन गर्दन की जगह पुट्ठे यानी पीछे लगाया जाए तो चलेगा? नहीं भाई, कई ऐसे इंजेक्शन आते हैं जो सिर्फ और सिर्फ जो लगते हैं वो नेक यानी गर्दन में लगते हैं और मिड नेक में लगते हैं और डीप में लगते हैं यानी गहराई में लगते हैं। तो वो इंजेक्शन आप पीठे में नहीं लगाना चाहिए जहाँ तक हो सकता है आपका। जैसे आप इंजेक्शन है ब्यूटाजाइड है, जैसे बुप्राक्यून साल्ट आते हैं, ब्यूटाजाइड ब्यूटालेक्स इंजेक्शन आते हैं, वो आप अपने पशुओं को कभी भी पीठे में न लगाएं। वो भी मैंने आपको बताया हुआ है, वो आप मिड नेक में लगा सकते हैं। जैसे कोरोलोन इंजेक्शन है वो भी आप गर्दन में लगाएं। जैसे इंजेक्शन और भी आते हैं जैसे डाइमेनिजिन एसिट्रेट बेरिनिल इंजेक्शन है, प्रोजोमिन इंजेक्शन है, वो आप अपने पशुओं को मिड नेक में लगाएं। और इंजेक्शन है जैसे एंटीबायोटिक है या मल्टीविटामिन है, वो इंजेक्शन आप पूठे में लगा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप संजय यादव कहते हैं हेलो सर मेरी गाय लंबे टाइम तक हीट में रहती है, मैंने दवाइयाँ भी छुड़वा दी और इंजेक्शन भी रिसेप्टाल लगवा दिया, फिर भी वैसे ही हीट में रहती है। देखो भाई आपकी गाय लंबे समय तक हीट में रहती है, आपने दवाई भी छुड़वा दी और रिसेप्टाल इंजेक्शन भी लगवा दिया, तो फिर भी हीट में रहती है, तो इसका मतलब है कि आपके एनिमल्स को जरूरी नहीं कि आपने रिसेप्टाल इंजेक्शन, ओव्यूलेशन तो हो रहा है उसका सही, तो अब हो सकता है उसकी बॉडी के अंदर जो आपने ये नहीं बताया कि उसका डिस्चार्ज कैसा दे रही है, एकदम डिस्चार्ज यदि अच्छा क्लीन दे रही है तो आप अपने पशुओं को क्या करें कि जो मल्टी विटामिन जो आती हैं टेबलेट, जैसे टोटाविट बोलस है या एग्रीमिनाई बोलस है या
वो आप अपने पशु को लगातार प्रेग्नेंट होने एआई करने के बाद भी, एआई करने से पहले लगातार 1 महीने एक एक बोलस आप अपने पशु को दें। और साथ में जो मिनरल मिक्सर पाउडर आते हैं वो आप अपने पशु को दे सकते हैं, ताकि क्या पता उनके अंदर मल्टीविटामिन डिफिशियंसी हो। और तो आपने ये लगा दिए इंजेक्शन रिसेप्टाल, और ये यूट्रस के लिए आपने सफाई भी करवा दी है, तो आप उसे मल्टीविटामिन जो आती हैं बोलस या पाउडर, वो आप अपने पशुओं को दे। 100% आपकी गाय है ना सही समय पर तो हीट में आ जाएगी और सही समय पर ठहर जाएगी। अब संजय यादव कहते हैं कि ये तो बोल ही दिया। अब उज्जवल कुमार कहते हैं कि लिक्विड वाइटामैक्स में कितने दिन पर देना है पशुओं को सर जी। अब देखो वाइटामैक्स के बारे में हर वेटॉक सीरीज हुई है उसमें बताया मैंने। वाइटामैक्स जो लिक्विड होता है वो आप अपने पशु को कभी भी किसी भी समय दे सकते हो। ब्याने से पहले भी दोगे तो भी आपके पशु को फायदा करेगा, ब्याने के बाद में भी दोगे तो भी आपके पशु को फायदा करेगा, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा मल्टीविटामिन्स होती हैं। तो यदि ज़्यादा मल्टीविटामिन्स होती हैं, जैसे मल्टी स्टार है, वाइटामैक्स है, एड्रेक्स है, बहुत से ऐसे कंपनियों के प्रोडक्ट आते हैं, बहुत बढ़िया कंपनियों के, वो आप अपने पशु को ब्याने से पहले दें 1 महीना, या ब्याने के बाद में भी आप अपने पशुओं को दे सकते हैं। ये आपके पशुओं को बहुत फायदा देगा। इसी प्रकार भूपेंद्र शर्मा कहते हैं, सर मेरी HF गाय का दूध नमकीन हो गया है, मैं क्या करूं, कौन सी दवाई दूं। देखो भाई, आपकी गाय का बहुत से ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि मेरी गाय का दूध नमकीन हो गया है या जो खट्टा हो गया है, या तो आप ऐसा करें कि आप अपनी जो गाय है उसको जो इम्यूनिटी पाउडर आता है, जो विरबे कंपनी का इम्यूनिटी पाउडर आते हैं, 25-25 ग्राम की पुड़िया, 5 पुड़िया आप अपने पशु को इम्यूनिटी पाउडर दें। जो आपके पशु को आ रहा है नमकीन दूध वो नहीं आएगा। और साथ में आप मल्टीविटामिन्स भी दे सकते हैं, जैसे मल्टी स्टार है, ये भी आप अपने पशु को दे सकते हैं। दूध की क्वालिटी ही अच्छी होगी और जो आप ये बता रहे हैं ये दिक्कत नहीं होगी। इसी प्रकार आप कहते हैं मिस्टर साइकिया, सर प्रेग्नेंट एनिमल को खांसी होने पर क्या एंटीबायोटिक और मेडिसिन करानी चाहिए, प्लीज़ बताइए। बुखार नहीं है, खांसी बहुत दिनों से हुआ है। तो आपके पशु को बहुत दिनों से यदि खांसी हो रही है तो आप कौन सी एंटीबायोटिक यूज़ में लें। देखो, एंटीबायोटिक के तौर पर मैं बताऊंगा आपको। एंटीबायोटिक के तौर पर जैसे मेनकाइंड का आता है एनरोस्ट्रोंग पीजेड, ये इंजेक्शन एनरोस्ट्रोंग पीजेड, जिसके अंदर एनरोफ्लोक्सासिन, जिंक और फेफ्लोक्सासिन आती हैं सर। ये आप अपने पशु को 5 ग्राम, बड़ा पशु है तो 5 ग्राम लगातार 3 दिन दे। 5 ग्राम इंट्रामस्कुलर लगा सकते हैं या इंट्रावेनस IV लगातार आप अपने पशु को दे सकते हैं। साथ में न्यूरोकाइंड प्लस है, वो इंजेक्शन आप अपने पशु को दे सकते हैं साथ में दोनों। और इनके साथ जो आप अपने पशुओं को लिक्विड के तौर पर यदि बताऊं तो ये नेट कैप आती है, 50-50 ml आप अपने पशुओं को लगातार दें, कम से कम 20 दिन देना है। और इंजेक्शन की डोज लगानी है आपको 3 से 5 दिन। और एंटीबायोटिक के तौर पर आप बायरोसिन 1 शॉट, जो बायर कंपनी का आता है बायरोसिन 1 शॉट, इसमें आप एनराफ्लोक्सासिन जो 1 शॉट आती है वो इंजेक्शन आप यूज में ले सकते हैं। सबकट एक बार लगाने के बाद में 72 घंटे बाद में रिपीट करना आपको, ये ले सकते हैं। आपके पशु को जो खांसी हो रही है उससे आपके पशु को निजात मिलेगा। और यदि आपके पशु को, जरूरी नहीं कि कई बार ऐसी कंडीशन हो जाती है कि बहुत से पशु पालक ऐसे हैं कि यदि खांसी होने का भी, यदि आपने पशु को गलत तरीके से कुछ खिला दिया पिला दिया हो, वो तो खांसी नहीं है। कई बार ऐसा हो जाता है ड्रिंचिंग, थोड़ा सा फेफड़ों के अंदर कुछ लिक्विड चला गया तभी आपके पशु को खांसी आने लग जाती है। तब यदि आपके पशु को खांसी आ जाती है तो सेफ्टी 4 जो सोडियम साल्ट वाले इंजेक्शन आते हैं वो आप अपने पशु को लगातार 3 दिन दें, जैसे अक्सनल या एक्सेप्ट। और जो नेट कप आती है या केट कप आती है, जो खांसी की जो मेडिसिन आती है ना, वो आप अपने पशु को लगातार दें, कम से कम 20 से 30 दिन, लंबे समय तक आपको देना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि 2 से 3 दिन के अंदर ही आपके पशु को समाधान हो जाएगा। और केट कप आता है वो भी आप अपने पशु को दे सकते हैं। इसी प्रकार विक्की खपरा कहते हैं, डॉक्टर साहब नमस्कार, 1 महीने 6 दिन की कठड़ी है, उसकी नाभ भी पक गई है और उसके अंदर मवाद है, दूसरी बार ऐसा हुआ है, कृपया इलाज बताएं। देखो, आपकी 1 महीने 6 दिन की यानी 36 दिन की आपकी जो कठड़ी है
उसके नाभि के अंदर यदि मवाद है और बरबर में होती है तो आप उसे एंटीबायोटिक के तौर पर नॉर्मल जो इंजेक्शन आते हैं पेनिसिलिन ग्रुप जैसे DCR आता है वो आप 2.5 ग्राम इंजेक्शन लगातार 3 दिन लगाएं। और जो मवाद है उसके अंदर आप जो पाउडर आते हैं नेगासेंट पाउडर आता है वो आप उसके अंदर घाव के अंदर नेगासेंट पाउडर डाल दें और जो DCR है वो इंजेक्शन आप लगाएं 3 दिन और नेगासेंट पाउडर का यूज़ में लेते रहें। आपके जो पशु को बार बार जो नाभि के अंदर मवाद हो रही है वो बिल्कुल भी नहीं होगी, इसकी शिकायत कभी नहीं होगी और आपका पशु है वो भी ठीक हो जाएगा। इसी प्रकार अब चलो अब इतने क्वेश्चन लेता हूँ मैं। यदि आपको जो मेरी वेटॉक सीरीज़ है यदि आपको अच्छी लग रही है तो आप अपने पशुपालकों के साथ अपने दोस्तों के साथ ग्रुप में शेयर करें और नीचे जाके आप कमेंट में भी ले सकते हैं यदि आपको कोई प्रॉब्लम है तो। और आप मेरे को जीमेल भी कर सकते हैं। बहुत से ऐसे मित्र हैं वो पूछते हैं कि सर मोबाइल नंबर, देखो भाई मोबाइल नंबर दूंगा तो मैं इतना मेरे पास समय नहीं है कि मैं आपको वो मोबाइल दूंगा। हो सकता है कि कभी समय मिलेगा तो मैं आपके लिए कोई अलग से नंबर लेके आऊँगा। पर्सनल नंबर तो मैं नहीं दे सकता क्योंकि पर्सनल नंबर दूंगा तो मुझे भी इतना समय नहीं कि मैं आपको हर क्वेश्चनों का मैं जवाब दे सकूं। तो आप मेरे को जीमेल कर सकते हैं। जीमेल पर भी यदि मेरे को जब भी समय मिलेगा मैं आपको क्वेश्चन देने की ज़रूर कोशिश करूंगा जितना हो सकता है। कई बहुत ज़्यादा फास्ट क्वेश्चन रिकवरी मांगते हैं उनके लिए मैं जल्दी से जल्दी क्वेश्चन के आंसर देने की कोशिश करता हूँ। इसलिए आप जो मेरी वीडियो है आप इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें और लाइक भी करें। आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए बेहतर से बेहतर वीडियो बनाता हूँ। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें और इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।